चीकू, सुबह से ही मम्मा के कंधे पे बैठे हो, काम वाम करने दोगे? आराम से घूम रहे हो, अब उतरो जल्दी से। क्योंकि काम भी तो करना है। चलो बेड पे खेल लो, बैठो। लो, अब बेड ही काटने लगे हो, बिना काटे खेल नहीं सकते हो। नहीं, नो, मत काटो। चलो आओ, चलो हमारे साथ आओ। चलो हम और कुछ काटने के लिए थे, आ जाओ, आ जाओ। इतनी धीरे क्यों बोल रहा है? क्यों? पान खाया है क्या तुमने? चलो सो जाओ, नींद आ रही है, तुम्हारी आंखों में नींद आ रही है। आ जाओ, आ जाओ, सुला दें। चलो आ जाओ, आ जाओ, सुला दें बच्चा को। चलो सुला दें अपने बच्चे को। नींद नहीं आ रही है ना? नींद नहीं आ रही है ना?